यदि एक्सपोज़र हो गया है, उसके बाद रेशा हो गया, जैसे गर्मी से आए एकदम से एसी में आ गए या एकदम से ठंडा पानी पी लिया, उसके बाद अगर प्रॉब्लम आ जाए, खांसी, रेशा, जुकाम या बुखार, ऐसे गला खराब हो जाए, तो ब्राइनिया 30 ये दवा हर घर में होनी चाहिए। 2-2 बूंदें दिन में 3 बारी थोड़े से पानी में डाल के या डायरेक्टली जीभ पे डाल ली, या 5-5 गोलियां दिन में 3 बारी या 4-5 बारी भी ले सकते हो। तो 3-4 दिन इसे लो, जो एक्सपोज़र से प्रॉब्लम हुई है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आप चाहें तो ये दवा हमसे भी ले सकते हैं, मार्केट रेट में आपके घर तक पहुंच जाएगी।